everyone. Welcome to YouTube channel Civil Service Education, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 19 मई 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोड भी दिया गया जो जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, हाईएस्ट सिंगल डे टोल रिकॉर्डेड। इंडिया रिकॉर्डेड 2,62,829 new cases and 3,841 new deaths at 9:30 p.m. on Tuesday. The country has so far reported 2,54,90,929 cases and 2,82,592 deaths. So, Tuesday को इंडिया ने रिकॉर्ड किया 2,62,829 न्यू केसेस और 3,841 न्यू डेथ भी रिकॉर्ड की गई। सो टोटल टैली इंडिया का केसेस में हो चुका है 2,54,90,929 केसेस और टोटल डेथ टैली बढ़ के हो चुका है 2,82,592 डेथ्स। तमिलनाडु में सबसे ज्यादा रिपोर्ट की गई इन्फेक्शंस जो कि है 33,059, केरला में 31,337 एंड कर्नाटका में 30,309 केसेस रिकॉर्ड की गई। टॉप 3 में फर्स्ट टाइम महाराष्ट्र नहीं है और स्टिल महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा लोग मारे गए जो कि है 679 कैजुअलिटीज, और फिर कर्नाटका में 525 और तमिलनाडु में 364 लोग मारे गए। ये सब जो फिगर्स है इसमें झारखंड, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख और लक्षद्वीप का डेटा मौजूद नहीं है, ये रिकॉर्ड नहीं किया गया है। और ये सब जो डेटा है ये रिस्पेक्टिव स्टेट्स हेल्थ बुलेटिन से लिया गया है। और ये देखा जा रहा है कि मंडे को इंडिया में सबसे ज्यादा लोग मारे गए। जब से कोरोना वायरस स्टार्ट हुआ है तब से लेके अब तक का सबसे ज्यादा डेथ मंडे को हुआ है जो कि है 4,334। और इंडिया ने ब्राजील को टक्कर दिया है और ब्राजील को छोड़ के सेकेंड पोजीशन में आ चुका है सिंगल डे में सबसे ज्यादा डेथ रिकॉर्ड करने में, और फर्स्ट में ऑब्वियसली इट्स यूएसए। नेक्स्ट, vaccination lag in rural India points to a looming crisis. Even as the second COVID-19 wave shows signs of easing, the spread of cases in rural areas and the relatively lower vaccination numbers, there points to be burgeoning crisis. During the first wave, which peaked in September 2020, the COVID-19 cases started pulling up in urban areas initially and spread to rural areas, constituting 65% of all cases. So, जब कोविड-19 का फर्स्ट वेव आया था तब सितंबर में सबसे ज्यादा केसेस रिकॉर्ड की गई थी, और तब देखा गया था कि अर्बन एरियाज मतलब सिटी एरिया से विलेज और सेमी विलेज एरियाज में जा चुकी थी, कोरोना वायरस स्प्रेड हो चुका था। तो ये देखा गया था कि रूरल एरियाज में और सेमी रूरल एरियाज दोनों मिला के देखा गया था वहां पे 65% केसेस वहीं से आ रही थी। सो अभी सेकेंड वेव जब कम हो रहा है स्टिल यही देखा जा रहा है कि रूरल और सेमी रूरल एरियाज में फिर से केसेस धीरे धीरे बढ़ रही है। सो अभी फिलहाल देखा जा रहा है जो स्प्लिट है वो है 52,000 अर्बन और सेमी अर्बन एरियाज में और 48% रूरल और सेमी रूरल एरियाज में, जो कि मार्च 2021 में रिकॉर्ड किया गया था। और मिड मई तक देखा जा रहा है कि जो एस्टिमेटेड केस लोड स्प्लिट हो चुका है 65% हो चुका है रूरल एरियाज में और 35% हो चुका है अर्बन एरियाज में। सो ये जो परसेंटेज है ये दिखा रहा है कि रूरल एरिया में शिफ्ट हो रही है कोरोना वायरस केसेस। ये ऐसा क्यों हो रहा है? फर्स्ट ऑफ ऑल वहां पे टेस्टिंग फैसिलिटीज ज्यादा नहीं है, ज्यादा लोगों को वहां टेस्ट नहीं किया जा सकता। टेस्टिंग फैसिलिटीज बहुत कम है जितना अर्बन एरियाज में है, जो हॉस्पिटल्स वगैरह में टेस्टिंग की जाती है। रूरल एरियाज में, विलेजेस में ज्यादा टेस्टिंग करने का इक्विपमेंट नहीं है, फैसिलिटीज नहीं है। तो इस वजह से और ज्यादा लेट में वहां पे पता चल रहा है कि वहां पे केसेस बढ़ रही है। और सेकंड रीजन ये है कि देखा जा रहा है कि वहां पे वैक्सीनेशन भी बहुत कम किया गया है। विलेजेस में वैक्सीनेशन बहुत ही ज्यादा कम किया गया है। इन कॉन्ट्रास्ट, an estimated of 30% of residents in urban and 19% in semi-urban areas have received at least one shot. So ये देखा जा रहा है कि अर्बन एरियाज मतलब सिटी एरियाज में, सिटी एरिया के 30% एरियाज में रेसिडेंट्स को फर्स्ट वैक्सीनेशन शॉट दिया गया है। और सेमी अर्बन एरियाज मतलब जो पूरी तरीके से सिटी के अंदर नहीं आती है लेकिन फिर भी वो सिटी के अंदर माना जाता है, वहां पे 19% फर्स्ट शॉट दिया गया, वैक्सीन का 1 शॉट दिया गया। लेकिन ये देखा जा रहा है कि इन टर्म्स ऑफ बीइंग फुल्ली वैक्सीनेटेड ओनली एन एस्टिमेटेड 2.6% ऑफ रूरल रेसिडेंट्स रिसीव्ड देम May 14, और विलेजेस में सिर्फ और सिर्फ 2.6% लोगों को बोथ डोजेस दी गई है और सिंगल डोजेस 7.7
अर्बन ड्वेलर्स को बोथ डोजेस दी गई है। सो वैक्सीनेशन विलेजेस में, रूरल एरियाज में बहुत ही ज्यादा कम हुआ है, इस वजह से वहां पे केसेस और ज्यादा बढ़ रही है। नेक्स्ट, न्यू नेमिंग सिस्टम फॉर वायरस वेरिएंट्स। The World Health Organization would unveil a system of naming of coronavirus variants drawn from the way tropical storms are named, WHO chief scientist Soumya Swaminathan says. So जैसे ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स जो आती है, हरिकेन्स जो आती है, जैसे तौते आई, पिछले साल अम्फन आया था, सो वैसे जब ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स आती है तो उसको एक नाम दिया जाता है ऑलवेज। तो वैसे ही अब इतने सारे कोरोना वायरस के वेरिएंट्स निकल रहे हैं, एक एक पार्ट निकल रहा है, तो हर एक न्यू वेरिएंट, न्यू स्ट्रेन का एक नाम दिया जाएगा। सो ये नाम देने का सिस्टम जो है वो हु डिसाइड करेगी। टू द ट्रेन्ड आई, variants such as B117 and B1617 suggest that they have certain mutations in common and as well clues to their evolutionary history. So जैसे अगर कोई डॉक्टर्स या कोई हेल्थ एक्सपर्ट ये सब देखेगा, ये सब वेरिएंट्स को B117, B1617, तो उन लोगों को पता चल जाएगा कि क्या है, लेकिन आम आदमी को ये पता नहीं चलेगा कि कौन सा वेरिएंट है, क्या वेरिएंट है। सो इस वजह से उसे नाम दिया जाएगा। नेक्स्ट, committed to supporting vaccination drive in India, Serum Institute of India. The Serum Institute of India on Tuesday said it never exported vaccines at the cost of people of India, and that is committed to doing everything possible to support the vaccination drive in the country. So Serum Institute of India की तरफ से कहना है कि उन लोगों ने ऐसा कभी नहीं किया कि इंडिया के पीपल से पहले वो बाहर में वैक्सीन एक्सपोर्ट करेंगे। ये अलग बात है कि वो एक बाहर की कंपनी के साथ उनके साथ मिलके काम करती है, जैसे कि ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका के साथ मिलके सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ये काम करती है वैक्सीन बनाने की। तो ऑब्वियसली वो इंडिजीनियस वैक्सीन नहीं है, इंडिया का इंडिजीनियस वैक्सीन नहीं है। इंडिजीनियस वैक्सीन है कोवैक्सीन। तो अगर कोवैक्सीन एक्सपोर्ट किया गया है इंडियन पीपल को देने से पहले तो वो गलत बात है, लेकिन अगर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया वैक्सीन दे भी देती है तो वो ऑक्सफोर्ड के अंदर से जाएगी, वो इंडियन गवर्नमेंट के नहीं। सो इस वजह से सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने ये कहा कि हम लोगों ने कभी भी ये पीपल ऑफ इंडिया को छोड़ के हम लोग बाहर में वैक्सीन एक्सपोर्ट नहीं किया, और अगर किए हैं तो वो पहले किए थे जब सेकेंड वेव आने के 2 महीने पहले हम लोगों ने एक्सपोर्ट किया था। नेक्स्ट, रो ओवर faulty ventilators escalates. The row over allegedly faulty ventilators provided to Maharashtra under the PM CARES fund escalated further on Tuesday, with the Aurangabad Government Medical College stating that 58 of the 150 Dhaman 3 ventilators received from Jyoti CNC were faulty and could not be used. So, ये एक केस हो चुकी थी कि वेंटिलेटर्स जो सेंड किया गया था पीएम केयर फंड की तरफ से, वो वेंटिलेटर्स में फॉल्ट नजर आया था, काम नहीं कर रही थी। लेकिन वो चल ही रहा था कि अब नया केस आया ट्यूसडे को कि औरंगाबाद गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से ये बात पता चली है कि 150 धमन 3 वेंटिलेटर्स जो प्रोवाइड किया गया था पीएम केयर फंड के अंदर से, जो ज्योति सीएनसी की तरफ से आया था, देखा जा रहा है कि 150 में से 58 ऐसी वेंटिलेटर्स है जो फॉल्टी है और वो काम नहीं कर रहा है। तो इसको लेके और भी ज्यादा बवाल छिड़ चुका है। नेक्स्ट, electoral bonds worth 695 crore rupees sold during the recent elections. The State Bank of India sold electoral bonds worth 695.34 crore rupees from April 1st to April 10th, when the Tamil Nadu, Puducherry, West Bengal, Assam and Kerala polls were in full swing. So, ये SBI का कहना है कि SBI से 695.34 करोड़ का इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीदा गया नॉर्मल सिटीजन्स के द्वारा अपने पॉलिटिकल पार्टी को देने के लिए। सो ये अप्रैल 1 से लेकर अप्रैल 10 के बीच में ये इतने सारे रुपए के बॉन्ड्स खरीदी गई और इलेक्शन के टाइम। द अमाउंट सोल्ड वाज द हाईएस्ट एवर फॉर एनी असेंबली इलेक्शन सिंस द स्कीम स्टार्टेड इन 2018 में स्कीम स्टार्ट हुआ था, और तब से लेकर अब तक का ये सबसे हाईएस्ट एवर बॉन्ड सोल्ड किया गया असेंबली इलेक्शन में। The highest amount was sold at Kolkata branch 176.1 crore, followed by New Delhi 167.5 crore and Chennai 141.5 crore. So, सबसे ज्यादा बॉन्ड कोलकाता के एसबीआई ब्रांच से खरीदा गया था, फिर दिल्ली के और फिर चेन्नई के एसबीआई ब्रांच से खरीदा गया। ये स्कीम क्या है एक्चुअली? ये इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कीम है क्या? इसमें क्या होता है, इसमें जो इंडियन सिटीजन्स है या फिर इंडिया के कोई कंपनी है, वो उनके ऊपर हक होता है कि वो एसबीआई से इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीद सकते हैं। अब ये बॉन्ड कितने का होगा,
कोई कोई 1,000 रुपए की खरीदते हैं, कोई 10,000, कोई 1 लाख, कोई 10 लाख, कोई तो ये 1 करोड़ तक जा सकती है। मतलब आप 1,000 से लेके 1 करोड़ तक का बॉन्ड खरीद सकते हैं। और खरीदने के बाद आप क्या करोगे, खरीदने के बाद आप अपने मनपसंद पॉलिटिकल पार्टीज को ये दे सकते हो, डोनेट कर सकते हो, ताकि वो अपने रैलीज में या फिर और भी कामों में वो मनी को वेस्ट कर सके या फिर इस्तेमाल कर सके, या फिर कहीं और से जो रिसेंटली किया जाता है, कहीं और से लोग भी भाड़े में लाए जाते हैं अपने रैलीज के लिए, ताकि बड़े बड़े रैलीज दिखाई जा सके। सो इसमें ये सब पैसे बहुत जरूरी होते हैं, और ये 2018 से स्टार्ट हुआ है, रिसेंटली स्टार्ट हुआ है। और उसमें बड़े बड़े लोग जो होते हैं, बड़े बड़े कंपनीज जो होती है, वो खरीद के अपने फेवरेट पॉलिटिकल पार्टीज को ये दान करती है। नेक्स्ट, 9,000 Indians details checked for US entry scheme. On the request of the US authorities, Indian security agencies in the past 2 years checked the antecedents of more than 9,000 Indians who wanted to enroll for the paid global entry program that allows members to use expedited lanes at the US airports and few other international airports. So, US authorities ने एक रिक्वेस्ट किया था इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज को कि आप लोग ये जो ग्लोबल एंट्री प्रोग्राम है ये चालू करें, ताकि क्या होगा, बहुत सारे जो इंडियंस है वो इसमें एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करने के बाद जब वो यूएस एयरपोर्ट पहुंचेंगे या फिर अदर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जहां पे ग्लोबल एंट्री प्रोग्राम मौजूद है वहां पहुंचेंगे, तो उनको एक एक्सपेडाइटेड लाइन लेन दिया जाएगा। मतलब उनको विदाउट चेक करके उन्हें जाने दिया जाएगा, सिर्फ स्कैन करके उन्हें छोड़ दिया जाएगा। सो ये एक्चुअली होता क्या है, द ग्लोबल एंट्री इज अ फैसिलिटी रन बाय द यूएस कस्टम्स एंड बॉर्डर प्रोटेक्शन, an agency that works under the Department of Homeland Security that fast-tracks movement of pre-approved low-risk travelers upon arrival after the rigorous background check through designated kiosks. So, ये जो ग्लोबल एंट्री है ये एक फैसिलिटी है जो यूएस कस्टम और बॉर्डर प्रोटेक्शन सीबीपी के तरफ से रन किया जाता है। तो इससे होता क्या है, ये डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी के अंदर में काम करता है, ये एजेंसी के अंदर में काम करता है, और इससे ये देखा जाता है कि जो ट्रैवलर्स है वो पहले से ही प्री अप्रूव्ड किए हुए हैं, उनका जो डिटेल्स है, बैकग्राउंड है, वो थॉरली अच्छे तरीके से पहले से चेक किया हुआ है, और ये बताया जाता है कि ये अगर ये स्कीम के अंदर में कोई ट्रैवलर आ रहा है तो उससे रिस्क बहुत कम है, कंट्री को उससे रिस्क बहुत कम है। मतलब वो कोई टेररिस्ट नहीं है, कोई एक्सट्रीमिस्ट नहीं है, वो नॉर्मल एक इंसान है, और वो अगर इस स्कीम के अंदर आता है तो उसे विदाउट चेकिंग किए हुए उसको छोड़ दिया जा सकता है। एप्लीकेंट्स जो इसमें इनरोल करना चाहते हैं उनको $100 पे करनी पड़ती है, और उनका पर्सनल इंटरव्यू भी किया जाता है। सो ये जो प्रोजेक्ट है ये स्टार्ट हुआ था 2008 में, और इंडिया इसका मेंबर हुआ 2017 में। नेक्स्ट, जीएसटी काउंसिल टू मल कोविड रिलीफ Request for relief from the goods and service tax on critical COVID-19 materials will be placed before the GST Council as its meeting to 28th of May. 28th May को जो GST मीटिंग होने वाली है उसमें यह रिक्वेस्ट किया जाएगा कि जो क्रिटिकल कोविड-19 मटेरियल्स है, ऑक्सीजन या फिर ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स या फिर और भी जो मटेरियल्स है कोविड रिलीफ का, उसमें से जीएसटी जो टैक्स है उसे हटा दिया जाए, उसे रिमूव कर दिया जाए। So, Center told the Delhi High Court, which has asked to consider exempting the GST levied on oxygen concentrators imported for personal use. तो ये हाई कोर्ट को, दिल्ली हाई कोर्ट को सेंटर ने कहा कि जब वो मीटिंग होगी तब इसके ऊपर बातचीत की जाएगी, फिलहाल ऐसा कुछ नहीं किया जाएगा। US to send 80 million vaccines abroad. President Joe Biden on Monday announced that United States will begin shipping 20 million doses of Pfizer, BioNTech, Moderna and Johnson & Johnson COVID-19 vaccine to unspecified needy countries by June end. तो जून एंड तक 20 मिलियन डोजेज ऑफ फाइजर एंड बायोनटेक जो वैक्सीन है, मॉडर्ना एंड जॉनसन जॉनसन वैक्सीन को जो कंट्री को सबसे ज्यादा नीड है वैक्सीन का उसको सेंड किया जाएगा। जो 60 मिलियन शॉट्स एस्ट्राजेनेका वैक्सीन दिया जाएगा ये कहा गया था, उसके साथ साथ 20 मिलियन फाइजर, बायोनटेक, मॉडर्ना एंड जॉनसन जॉनसन भी दिया जाएगा। सो ये कहा जा रहा है कि इंडिया को इससे ज्यादा फायदा होगा क्योंकि इंडिया में ज्यादा मात्रा में वैक्सीन शायद आ सकती है यूएसए की तरफ से। नेक्स्ट, म्यांमार इंटरनेट अ वर्चुअल बैटलफील्ड। Myanmar's military rulers are seeking to limit access to the internet to an internal network of only whitelisted sites to squash opposition of the seizure of power. So,
इंटरनेट ऑन थी, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो लोग थे वो इंटरनेट पर प्रोटेस्ट कर रहे थे, और ये म्यांमार की जो मिलिट्री है जो कब्जा कर चुकी है म्यांमार में, मिलिट्री रूल करना चाहती है, उनके लिए ये बहुत खतरा था, तो उन्होंने इंटरनेट को बंद कर दिया। लेकिन फिलहाल देखा जा रहा है कि उनको भी इंटरनेट की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वो इंटरनेट को लिमिटेड एक्सेस के लिए यूज़ किया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ वाइट लिस्टेड साइट्स के लिए, और जितने भी मिलिट्री रूलर्स है और मिलिट्री के अंदर में जो जो है वही ये सब साइट को यूज़ कर सकता है, इंटरनेट को यूज़ कर सकते हैं। ये इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप की तरफ से रिपोर्ट किया गया है। It is likened the internet to a virtual battlefield where the military is struggling to gain an edge because it's lacked technological capacity, while social media companies such as Facebook have banned military officials and many government agencies. So, म्यांमार का जो मिलिट्री स्ट्रगल कर रहा है विदाउट इंटरनेट, क्योंकि इंटरनेट उनको चाहिए टेक्नोलॉजिकल कैपेसिटी के लिए, टेक्नोलॉजी और वो यूज़ नहीं कर सकते, तो ये उनके लिए एक बैक स्टेप हो जा रहा है। इस वजह से उनको इंटरनेट चालू करना है। लेकिन फेसबुक जैसे कंपनीज ने, सोशल मीडिया कंपनीज ने ऑलरेडी मिलिट्री ऑफिशियल्स को और उनके गवर्नमेंट एजेंसीज को बैंड कर चुका है। नेक्स्ट, death toll in Gaza rises to 217. The conflict between Israel and Palestinian militants continues to escalate. US President Joe Biden and administration officials have encouraged Israel Prime Minister and other top Israeli officials to wind down the bombardment of Gaza, a news report suggests. So, इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है बहुत ज़्यादा हो चुकी है, बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने इसराइल प्राइम मिनिस्टर को कहा कि आप लोग बॉम्बार्डमेंट अब थोड़ा कम कर दे, ज़्यादा ना करें। Hamas, the militant group that controlled Gaza, launched the rocket attacks last week in retaliation of Israeli police clashes with the Palestinians near Al-Aqsa Mosque, Islam's third holiest site in East Jerusalem. तो ईस्ट जेरूसलम में जो इस्लाम का थर्ड होलिएस्ट साइट है अल-अक्सा मॉस्क, तो अल-अक्सा मॉस्क में पैलेस्टीनियंस जो थे वो लोग रमजान मना रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे, तो उन पे अटैक किया गया था इसराइल पुलिस की तरफ से। इस वजह से हमास मिलिटेंट जो है वो गाजा पे रॉकेट लॉन्च कर चुके थे। इसके वजह से अब इसराइल ने गाजा के ऊपर बहुत ज्यादा बोम्बार्डमेंट एयर स्ट्राइक्स भी की, जिसमें 217 लोगों की मौत हुई है और उसमें 63 चिल्ड्रन भी शामिल है। ये गाजा हेल्थ ऑफिशियल की तरफ से रिपोर्ट किया गया, 63 चिल्ड्रन की मौत हुई है, जो टोटल 217 पैलेस्टीनियंस मारे गए ये एयर स्ट्राइक्स में। और जो गाजा ने जो हमास ने अटैक किया था इसराइल के ऊपर, वहां पे इसराइल में से 12 लोगों की मौत हुई है। एंड नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, और 19 मई का कोई भी इंपॉर्टेंट डे नहीं है। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेस कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, द की टू बीइंग हैप्पी is knowing you have the power to choose what to accept and what to let go. So, अगर आपको हैप्पी रहना है लाइफ में, तो आपके पास ये पावर है कि आप क्या चीज को रखना चाहते हो और क्या चीज को जाने देना चाहते हो। तो ऑब्वियस सी बात है, जो चीज आपको हैप्पीनेस नहीं देती है आप उस चीज को छोड़ दो, या जो चीज आपको हैप्पीनेस देती है आप वो चीज को रख लो। ऐसा भी हो सकता है कि जो चीज आपके हैप्पीनेस के बीच में रुकावट है आप वो चीज को सैक्रिफाइस कर दो, शायद सैक्रिफाइस करने के बाद आपको और भी कुछ अच्छी चीजें मिल सकती है लाइफ में। तो वैसे ही सक्सेस को अगर हासिल करना है तो सक्सेस के बीच में ऐसा कुछ हो सकता है जो आपका पसंदीदा चीज हो, लेकिन अगर वो चीज रहा तो आपको आपकी सक्सेस नहीं मिलने वाली। तो इस वजह से आपको वो चीज को सैक्रिफाइस करना पड़ेगा अगर आपको सक्सेस को हासिल करना है, क्योंकि एक बार आप सक्सेसफुल बन गए फिर आपके पास हर एक हैप्पीनेस होगी लाइफ में, फिर आप उस हैप्पीनेस को अच्छे से एंजॉय कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।